بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خادم حضرات بہت بچپن میں میں نے شاعری شروع کی تھی اور اگر جاری رکھتا تو گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں سب سے ینگ شاعر صاحب دیوان ہوتا مگر شاعری میں نے بلوغت کے وقت دو وجوہات سے چھوڑ دی ایک تو مجھے احساس ہوا کہ میں خدا کے سوا کسی اور کی تعریف کر ہی نہیں سکتا اور دوسرا مجھے اس وجہ سے شاعری چھوڑنا پڑی کہ میں دوسروں سے اپنی داد کی توقع رکھنے پر مجبور ہوتا تھا اور یہ دونوں وجوہات میرے نزدیک بہت بڑا نقص بن جاتی تھی اس شخص کے لیے جس نے درون ذات کے سفر میں بہت سارے شجرہائے سایہ دار کو ترک کر کے آگے بڑھنا تھا۔ خادم حضرات بودلیر نے ایک جملے میں کہا تھا کہ رائٹرز ایوری ورڈ از این ایکٹ آف جینراسٹی، رائٹرز ایوری ورڈ از این ایکٹ آف جینراسٹی، خواہ وہ اچھا لکھے یا برا لکھے، ادیب کا ہر لفظ فیاضی ہے۔ صوفی میں اور ادیب میں بڑا تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، ذرا ایک لفظ کا۔ مسٹکس ایوری ایکٹ از این ایکٹ آف جینراسٹی، اگر اس کا ہر لفظ ایکٹ آف جینراسٹی ہے تو مسٹک کا ہر ایکٹ ایکٹ آف جینراسٹی ہوتا ہے۔ علوم میں اور انسان کی فراغت عقل میں اگر آپ کو شروع سے کوئی ادب پروان چڑھتا نظر آتا ہے تو وہ سفر نامہ ہے۔ تلاش حق میں نکلے ہوئے وہ سفر نامے جو فہیان اور ہیون سانگ نے مرتب کیے، وہ ادیب نہ تھے مگر ان کو سفر کی تلاش نے، ان کو ان کے مذہب کی تلاش نے، ان کے بدھ مت کا سراغ ڈھونڈنے، اس کی تعلیمات کا سراغ لینے کے لیے وہ کہیں دور دراز سے نکلے، اور ان کے سفر ناموں کے ذریعے ہمیں اس وقت کی تہذیبات کے انتہائی اہم ماخذ نصیب ہوتے ہیں۔ اور خادم حضرات مجھے آج تک سسروں کا ایک لطیف اور مزیدار واقعہ کبھی سننے کا نہ ملتا اگر ایک مسافر سفر نامے میں اس کا ذکر نہ کرتا۔ تو پلوٹارک کہتا ہے کہ میں سسروں کو ملنے جب اس کے گھر گیا اور بڑی دور دراز سے سفر کرتا ہوا اس عصر، اس وقت کے عصر حاضر کے سب سے بڑے امام عقل و فراست کو ملنے گیا تو اس کا دروازہ بند تھا، اور میں نوک کیا تو اندر عجیب و غریب شور مچ رہا تھا، ایک ناقص قسم کا چیخیں سنائی دے رہی تھیں، ہولناک قسم کی کربناک آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ کچھ عرصے کے بعد میری دستوں کے بعد دروازہ کھلا اور میں نے دیکھا کہ عجیب سا منظر ہے کہ سسرو زمین پہ گھوڑے کی طرح جھکا ہوا ہے اور دو چار بچے اس پہ سوار ہیں، اور کوئی اس کے بال کھینچ رہا ہے، کوئی کپڑے نوچ رہا ہے، کوئی اسے جوتیوں سے مار رہا ہے۔ تو میں حیرت زدہ ساکت و سامت کھڑا رہا کہ اے خدا کے بندے، میں تو ایک دہر کے جگانے روزگار فقیر اور عالم کے پاس چلا آیا تھا، یہاں اس کا کیا حشر ہو رہا؟ تو سسرو نے پیچھے مڑ کے مجھے دیکھا اور ہونٹوں پہ انگلی رکھی کہ ہش، ڈونٹ ٹیل اٹ ٹو اینی باڈی ٹل یو ہیو یور چلڈرن۔ تو خواتین و حضرات یہ ایک سفر نامے کی بدولت آپ کسی کسی مقام پر، کسی کسی جگہ میں ایک ایسا انسائٹ ڈیولپ کرتے ہو، مگر یہی حال جو آپ کو زندگی بھر کے لیے کوئی ایسا درس، کوئی ایسا سبق، کوئی ایسا توازن دے جاتا ہے کہ جو شاید مقام میں ممکن نہیں۔ مسافر اور مقامی کی یہ جنگ ادیب میں ہر وقت جاری رہتی ہے۔ جو مقامی ادیب ہے وہ کوچہ محبوب چھوڑنا ہی نہیں چاہتا، اس کی زندگی کا تمام محور وہی چہرہ، وہی رخ، وہی انداز، وہی لب و رخسار ہیں، اور وہ یہ کہنے پہ ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ تیرے کوچے
हर बहाने मुझे दिन से रात करना, कभी इससे बात करना, कभी उससे बात करना। और दूसरी तरफ वो मुसाफिर है कि जो ये क्लेम लेके निकलता है कि मैं अपनी किसी जज्बे की तगलीज नहीं करूँगा, मैं अपने तमाम इंसानी रगबतों को किसी मकाम पर ठहराव का रुतबा नहीं दूंगा, और मुझे आउट ग्रोथ अजीज है, मैंने आगे बढ़ना है, मैं अपने हर जज्बे को आगे बढ़ाऊंगा। खातिनो हजरात, उसके नज़दीक सफ़र है शर्त, मुसाफिर नवाज बहुत तेरे, हजारा शजर सायादार रहम है। ये दोनों एटीट्यूड इतने मुख्तलिफ हैं, मगर दोनों एटीट्यूड से अदब मुरतब होता है। उधर सफ़र नामों से अदब मुरतब होता है और इधर मकाम से अदब मुरतब होता है। दोनों में कौन बेहतर और बरतर है, इसका तो शायद फैसला ना हो सके, मगर एक खामी रह जाती है। एक खामी उधर रह जाती है, एक खामी इधर रह जाती है। मकामी अदीब जहाँ चीज़ को मुकम्मल कंसंट्रेशन से देख रहा होता है, उसका विजुअली जो एस्पेक्ट्स हैं लोकेल महदूद होता है, और वो बड़े गौर व खौज से जब उस पर राय दे रहा होता है, तो वो अपने आप को आउट ग्रोथ नहीं कर रहा होता। बहुत कम शायर ऐसे हैं जो अपने आप को आउट ग्रो करके शायरी कर रहे होते हैं, और ऐसे तमाम शायर बड़े शायर हैं, चाहे वो इकबाल हो, चाहे गालिब हो। जिस शायर ने जिस मकाम पर अपने आप को आउट ग्रो किया और जिस बलूगत फ़िक्र के साथ उसने अपने ज़ाती रंजो गम को एक कायनाती रंजो गम बना दिया, वहाँ वो अजमत शेर से आशना होता है। और बहुत से शायर, शायरी का भी एक तसव्वुफ़ है ख़ातिनो हज़रात, एक बदतरीन, मैं उसे बदकार शायर कहूँगा, 25 बरस के बाद तो कोई अच्छा शेर लिख ही लेगा। अगर एक शख्स मुसलसल अदब के साथ जोरों सितम व बला पे आमादा ही है, तो यकीन यह है कि 30 साल की मशक्क़त तामा के बाद 2-4 अच्छे शेर ज़रूर लिख लेगा। हर चीज़ की एक मेच्योरिटी और लैंग्वेज बजाते खुद एक मेच्योरिटी है, और बसा औकात ज़ुबान के अशार जो हैं वो ख्याल के अशार को माते देते हैं। और हजरत दाव गलत दावा नहीं करते कि हमारी ज़ुबान और हमारा अंदाज गुफ्तगू जो है वो बाज़ औक़ात बड़े बड़े ख्याल के शायरों को पीछे छोड़ देता, और बावजूद अच्छे ख्याल होने के ज़रूरी नहीं कि इकबाल की लैंग्वेज वाले ज़ुबान को पसंद आए। तो ख़ातिनो हज़रात, दूसरी तरफ मुसाफिर जो है उसके तमाम तजर्बात में एक कर्सरी एटीट्यूड होता है, तमाम सफ़रनामे जो हैं एक खामी को साथ लिए फिरते हैं। वो चूंकि किसी भी लोकेल पे अपने आप को कायम नहीं करते, इस्तादा नहीं करते, एक फ्लैम्बॉयंट सी लुक होती है, एक जल्दी की नज़र है, और उस जल्दी की नज़र में उनके बाज़ फैसले, बाज़ अंदाजे, बाज़ आइडियाज़ बहुत नाकस होते हैं। कहीं कहीं मुसाफिर डिफेंसिव मैकेनिज्म साथ ले जाता है, कहीं कहीं अग्रेसिव टोन साथ लेके जाता है, कहीं कहीं अपना एहसास कमतरी उसके साथ चलता हुआ नज़र आता है, और कहीं कहीं वो दूसरी तहजीब को नाशनासाई का जज्बा पहले से पाल के साथ चल रहा होता है। ये सारे के सारे अंदाज सफ़रनामे का नकाश बनते हैं। और ख़ातिनो हज़रात, अगर आप इब्ने बतूता को देखें तो लोग उसके अंदाज के सफ़रनामों में से एक बेशकीमत चीज़ भूल गए हैं, वो है पुरिसरारियत। इसरार की ख्वाहिश सफ़रनामे का सबसे बड़ा हिस्सा होता है। आपको ये जानने की ख्वाहिश कि वहाँ क्या होता है, कैसे लोग होते हैं, क्या अंदाज फिक्र है, क्या हमारी तरह ही कामन लोग हैं या वहाँ भी कुछ अनकॉमन एटीट्यूड्स होते हैं। ख़ादिनो हज़रात, हम एक वाक़या पढ़ते हैं कि शार्लमेन के दरबार में जब हारून और रशीद के, ये नहीं जो मेरे साथ बैठे हैं, जब उनका तोहफा पहुंचा तो वो एक घड़ियाल था, बड़ा अजीब व गरीब निराला। उस घड़ियाल का तज़किरा, उस क्लॉक का तज़किरा मुद्दतों हम यूरोपी लिटरेचर में पढ़ते हैं। वो अजीब व गरीब क्लॉक था कि उस क्लॉक में से एन एक घंटे के बाद
जितना वक्त हुआ, फॉर एग्जांपल अगर 12 बजे हैं 11 बजे हैं तो 11 बजे पूरे 11 घोड़े दौड़ते हुए बाहर निकलते, बाहर निकल के उसमें वो एक दफ पे ज़र्ब पड़ती और वो हिनहिनाते ऐलान करते और वापस आते। और हमें एक मुसाफिर ने ये बताया कि जब शार्लेमेन के दरबार में ये तोहफा पेश किया गया तो तमाम उसके फ्रेंच दरबारी उठ के भागे। बड़ी मुश्किल से उनको इकट्ठा किया गया तो उनको, भाई मसला क्या है, ये तो मुसलमानों के एक बादशाह ने हमें तोहफा भेजा है। तो उन्होंने कहा कि यह तोहफा नहीं है बल्कि मुसलमानों के बादशाह ने हमें मगलूब करने के लिए जादू और सहर किया हुआ है। खादिम हज़रात, एक इसी किस्म का एक और वाक़या एक मुसाफिर ने हमें अलहमरा की दास्तान में सुनाया कि अलहमरा में सुल्तान वक्त ने एक ऐसा उस महल में तालाब बनाया हुआ था कि जिसके इर्द गिर्द तमाम आईने लगे थे और वो तालाब पारे से भरा हुआ था। जब किसी मैकेनिज्म से उस तालाब के पानी को, पारे को ज़रा हरकत देते तो ऐसे लगता कि सारे का सारा महल जो है गिरने को है और तहोबाला और दीवारें गिरती हुई नज़र आती, उनके अक्स ऐसे मुनक़स होते हैं। तो ऐन उसी ज़माने में कस्तला, नवार, अश्मिलिया और तमाम यूरोपीय बादशाहों की एक पूरे का पूरा अजलास उस वक्त सुल्तान के सामने पेश किया गया। मोस्ट पाबली अगर मैं भूलता नहीं हूँ तो वो उमवी बादशाह जो सुल्तान अब्दुर्रहमान अस्सानी थे, तो जब उसके दरबार में ये आए और थोड़ा सा पारे को हिलाया गया तो चीखते चिल्लाते हुए तमाम यूरोपीय जो थे सफ़ीर और उनके बड़े बड़े उमरा इसलिए भाग निकले कि उन्होंने ख्याल ये किया कि महल नीचे आने को है। खादिम हज़रत, अब जो सफ़रनामे यूरोप के बारे में लिखे जाते हैं मुझे बड़े नॉस्टैल्जिक लगते हैं, बड़े उदास से लगते हैं। ऐसे लगता है कि हम ना चाहने के बावजूद उनसे बहुत मरूब ना होने के अज़म के बावजूद हम उनसे बहुत मरूब हैं, इसलिए कि वो मरूबियत जो है हमारे उन जहमें उसके लिए उनका वतन देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सर सैयद अहमद ख़ान से जो मरबूत शुरू हुई हत्ता के कुरान की तफासिर में भी दाखिल हो, जब उन्होंने स्टीम इंजन वहाँ देखा तो सूरह दुखान को उसी पे मुंतबिक कर दिया। इसी तरह वो हमारे बड़े स्कॉलर्स जो कुछ अरसे के लिए यूरोपी तालीम से आशना हुए वो आउट ग्रोथ नहीं कर सके। एक बदकिस्मती हुई कि जब यूरोपी तालीम या उस वक्त के बाद जब हमारी एकेडमिक्स पशमुर्दा हो गई और हमारे मकातब फरसूदा हो गए और हमारे किस्से कहानियां ज़्यादा, ये याद रखिए कि दास्तानें अजल से सिर्फ दो जगहों से पैदा हुई, ये तमाम मुसाफिरत की कहानियां या सहराओं के गिर्द आलाओं के गिर्द बैठे हुए मुसाफिरों में और उन तुर्कमानों में या उन शाहसवारों में पैदा हुई जो सारे दिन की मुसाफिरत के बाद सहरा में आलाओ के गिर्द सिर्फ दास्तान सुनने के शायक थे। ऐसी चीज़ें जो उन्हें रात को अच्छी नींद सुला दें, या समंदरों के साहिलों के पास उन बंदरगाहों में जहाँ से दूर दराज के मुसाफिर उतरने वाले मकामी लोगों को हैरत अंगेज़ और पुरेसरार किस्से सुनाया करते थे। मगर अब मुसाफिर दयार गैर में ये तासुर लेके नहीं जाता, अब वो रिलैक्स होने नहीं चाहता, अब वो कंपैरेटिव क्लासिकल मैचेस डालने जा रहा होता है, अब उसके ख्याल में एक तहजीब दूसरे तहजीब से लड़ रही होती है। हम अपने न सिर्फ अपने क्लैश ऑफ पैटर्न और क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस को सामने रख के जाते हैं, उसकी बुनियादी वजह ये है, उसकी बुनियादी वजह ये है कि तहजीबात की करवटें ऐसी बदली हैं कि वो ज़माना जिसमें एक क्रेडिट आप मुसलमान तहजीब को ज़रूर देंगे जो बड़ी सरबुलंद रही, बालिग रही, बल्कि जब कर्तबा में 80,000 हमाम के शान एलिजे में घुटनों के बल ख़वातीन इसलिए पांचे उठा लिया करते, कीचड़ बहुत होता था। और मेरा ख्याल है कि अगर आपको याद होगा तो शॉ के ड्रामा पिगमैलियन में
जो लो कल्चर की जो शनाख्त नजर आई कि कीचड़ से गुजरते हुए लंदन में जो खातून पांचे उठा ले उसे बद तहजीब गिना जाता था। पांचे चाहे खराब हों मगर नुमाइश तो नहीं ना होनी चाहिए। तो ये वो मुसाफिरत है जो अंदर भी इंसान के शऊर में जारी रहती है। तो मैं फर्क ये बता रहा था कि इल्म भी मुसाफिरत में होता, इल्म भी सफर करता, और सबसे बड़े तासुरात जो है इल्मी तौर पर ही मुआशरों में मुनाकस होते हैं। एक आदमी जो बगैर इल्म जा रहा होता है वो तो मजदूर है, कसब करने वाला है, उसको तो जिंदगी गुजारने के सिवा या चंद एक आसार जिंदगी बढ़ाने के सिवा उसे किसी दूसरे मुआशरे से कोई गरज नहीं होती। मगर दरअसल वो लोग जो इस तजस्सुस के साथ जाते हैं कि अगर हम पस्त हैं और कोई बाला है तो उसके बाला होने का राज क्या। अभी आप देखिए कि बाज़ों का सुराग रसानी इस हद तक पहुंचती है कि एक मुसाफिर इल्म जब हिंदुस्तान पहुंचता है अल्लामा अबू रिहान अल बैरूनी, तो पूरे 12 साल हिंदू बन के उनके कल्चर में उनके मंदिर में सिर्फ इसलिए वक्त गुजारता है कि उनके कल्चर और उनके मिजाज को अच्छी तरह समझ के मुस्तनद तारीन एक तारीख अखबार उल हिंद मुरतब करें। और ये मुसाफिरत का खासा है और उस अदीब का खासा है कि जो मुसाफिरत में जाता है कि वो एक कद्र ए आली अपनी तहरीर में ऐसी छोड़ जाए कि जो इधर के लोगों की न सिर्फ क्यूरियोसिटी रफा करे बल्कि मैं ये समझता हूँ कि मैं अच्छा सफ़रनामा उसको समझूंगा कि मैंने एक मुसाफिर के अंदाज पढ़े, उसके अंदाज समझे, उसके तरीक़ाकार को देखा। और जब मुझे कभी खुदा ने वहाँ जाने का मौका दिया तो मैं इस बात का कायल हुआ कि उस अदीब ने कोई झूठ ना बोला था। खातिन हज़रात, अदबियत क्या चीज़। एक शख्स ने मुझे पूछा कि आप लिखते क्यों, तो मैंने कहा लिखने की उम्र क्या, अदब की ज़िंदगी क्या। तो उसने कहा जी रहती दुनिया तक। तो मुझे एक बड़ा अजीब हैरत अंगेज जो है तारीखी पस मंज़र याद आया कि जो भी कायनातें पहले तबाह हुई, जो तहजीबात पहले तबाह हुई, चाहे वो मौजूदा उड़ू थी, हड़प्पा थी, पोम्पियाई थी, उनमें कोई सुराग जो है अदब का बाकी नहीं बचा। हम उस माशरे के किसी बड़े शायर का नाम नहीं जानते। हम जिस चीज को अबदी और दायमी समझते हैं वो अदबी, वो अदब या वो शायरी या वो अबदी और दायमी है नहीं। वो इंसान की खसाइस में से एक खसूसियत, इंसान के औसाफ में से एक वसफ है, उसके ज़हनी इर्तका की एक सीढ़ी है। तमाम अदीब मिस्टेक क्यों नहीं हो जाते। आला तरीन वैल्यूज़ की तलब करने के बावजूद क्या अजीब बात है कि एक बड़ा अदीब जो दुनिया को बेहतरीन एस्थेटिक नॉलेज दे रहा होता है, जैसे आजकल वाइल्ड है कि ट्रेड लाइटली, हियर शी लाइज अंडर द स्नो, स्पीक जेंटली, शी कैन हियर द डेजीज ग्रो, जो इतनी खूबसूरत लैंग्वेज देता है। बदकिस्मती देखिए कि होमोसेक्सुअलिटी की चार्ज में जेल के अंदर मौत पाता है अपने। ये क्या अजीब बात है। क्या अदब को हम जिंदगी का एक ऐसा पहलू समझें, एक ऐसा इनफरादी पहलू समझें जिसको किसी किस्म के अखलाकी जवाबत से या किसी किस्म की आला कमिटमेंट से कोई वास्ता नहीं होता। क्या अदीब एक ऐसा एनर्किस्ट है कि जो इंसान के तवाज़न को बिगाड़ना चाहता है, या अदीब शायद एक फोर रनर है उस तमाम पोर्नोग्राफिक मूवीज़ का, उन तमाम पोर्नोग्राफिक लिटरेचर का जो पहले लिटरेचर के लिए ये वैल्यूज़ जो है अपने लोगों को देना चाहता है। अरब के लोग आपको पता है तशबीब में कितने माहिर थे। तो सुल्तान सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के ज़माने में एक शायर ने तशबीब पढ़ी, तो शायर ने तशबीह पढ़ी तो सुल्तान सुलेमान बिन अब्दुल खलीफा ने कहा कि तुझ पे तो हद लग गई, क्योंकि तूने इकरार किया है जिना का, तुझ पे तो हद लग गई। तो उसने कहा, वो बड़ा घबराया कि ये क्या।
उसने कहा ये जो तूने तशबीह शायरी में लिखी है और जो तूने एक एक लफ्ज और एक एक वाक्या मुझे गिनवाया है, इसके बाद तो तू हद से नहीं बच सकता। तो उसने कहा ऐ खलीफा, ऐ बादशाह, मैं झूठा हूं। तो उसने कहा ये कैसे हुआ कि तू झूठा है, ये तो तूने इकरार किया हुआ, इकरार के बाद तू कैसे झूठा हो सकता है। उसने कहा ऐ सरकार आली मदार, मुझ पर कुरान गवाह है कि अशौरा की उसने आयत कोट की कि अशौरा तो झूठ की वादियों के सफर करने वाले हैं। इसके बाद तो बादशाह ने कहा आज तू बच गया, आज तू बच गया। खादिम हजरत, इसी तरह का एक वाक्या आदम है। मैं आपको ये पॉइंट आउट कर रहा हूँ, मैं कोई जाती गुनाह गिनने नहीं आया, मगर मैं अदब और तसव्वुफ के माबाइन उस खलीज की ज़रूर आपको निशानदही करूँगा जिसकी वजह से अदीब बयक वक्त अदीब वर्सूफ ही नहीं होता। और ये चाहिए, अगर ये चाहिए कि ऐसा होना चाहिए और ऐसा असूलन ज़रूर होना चाहिए, तो फिर अदीब को भी अपने किसी न किसी तसव्वुर की आउट ग्रोथ करनी पड़ेगी। अगर उसके पास तकरीर और तहरीर का मलिका है, अगर उसके पास अंदाज गुफ्तगू है, अगर अंदाज बात कहने का सलीका है, तो कहने के सलीके में मौजू जो है और उसको अपनी कमिटमेंट किसी न किसी उसूल के साथ वाजे करनी पड़ेगी, वरना वो अदीब बेसिकली एनार्किस्ट होगा। आप देखिए कि एक कम्युनिस्ट राइटर मुसन्निफ आप कार्ल मार्क्स की जो मर्जी आप उसके नक्स की तारीफ कर लें या उसको दाद दे लें, उसका कमाल यह है कि दुनिया भर की तमाम तारीख अपने फलसफे के रूह से पढ़ रहा। वो वही गुलाम और आकाई के फलसफे को लेके आगे चल रहा, हत्ता के अदब पर भी उसने बुजवा और प्रोलेटेरियत की हदूद लगा रखी है। वो समझता है कि तमाम चीज़ें जो हैं किसी स्पेशल नुक्ता नज़र से, और जो आपकी कमिटमेंट है उसके नुक्ता नज़र से आपको दुनिया का एंगल वाज़े नज़र आना चाहिए। अगर आपकी कमिटमेंट ही नहीं है, अगर आपके ख्याल में किसी अदब का कोई अंजाम नहीं है, हैरत की बात देखिए कि दुनिया में जो आपको आसार बाकियात कदीम में से सबसे पहले जो आपको मखतूता अदबी नज़र आता है, जो तहरीर नज़र आती है, वो तसव्वुफ है। वो उस सफ़र पे है जो आउट ग्रोथ का सफ़र है, वो मेसोपोटामिया के गिलगामिश की दास्तान है। और अगर कुछ तहरीरों में से बचता है, अगर उन आसार कदीमा में से कोई बचता है और उन तहजीबात में से जो अल्लाह ने तबाह की उनमें से अगर कुछ बचता है, तो एक जो वाज़े तरीन पर दास्तान बचे वो इनकिदू और गिलगामिश की दास्तान है। और वो दास्तान अदब आलिया में शुमार होती है, मगर उस दास्तान की मकसदियत सिर्फ एक ऐसे बादशाह की, एक ऐसे मुतजस्सस का सफ़र है जो बिल आखिर उसे खुदा की तरफ लेके जाता है, जो अपने जिस्म के फासिलों को तय करता हुआ अपने रूह की हकायक को तलब करने की कोशिश करता है। खादिम हज़रात, इल्म हमेशा मुसाफिर की तरह हासिल होता है। जैसे मैंने अर्ज किया कि फाहियान और हैवन सांग जो है तलाश इल्म में चलते चलते दुनिया की और हिंद की मनाजर कशी करते हैं, इसी तरह इब्ने बतूता बिल्कुल थोड़ा सा इनके बरक्स है। ये सफरनामों का एक दूसरा पहलू है कि इब्ने बतूता झूठ बड़ा बोल जाता है, उसके तारीखी हकायक की तस्दीक बड़ी मुश्किल है। और हर मुसाफिर में मुबालगे का एक अंसर ज़रूर शामिल होता है, चाहे वो मुबालगा हकायक पर मबनी हो, चाहे वो मुबालगा किसी डिफेंसिव मैकेनिज्म का, जैसे अताउल हक कासिमी के तमाम सफरनामों में एग्रेसिव रोमांटिसम चीखता नज़र आता है। कहीं ना कहीं वो हालात पर नज़र डालते हुए वो एक एग्रेसिव रोमेंटिसिज्म जो उनके अंदर है, या मुस्तंसर हुसैन तार जो अपनी इंडिविजुअल हैसियत को मेंटेन करना चाहता है, जो खाली मशरक़ को मगरिब में नहीं, मगर अगर आप कुरतुल ऐन हैदर में देखें तो उसकी ज़िंदगी का तमाम नावल ही सफ़रनामा है। वो अपने उस बोझ से
उस तहजीब के नॉस्टैल्जिया से कभी आज़ाद ही नहीं हो सकी, वो सदियों के सफ़र को कभी बुला ही नहीं सकी, और उसकी अव्वल तहरीर से आखिर तहरीर तक उसके नॉस्टैल्जिक सफ़र की नुमाइंदगी हमें साफ नज़र आती। खातिन हजरात, मैं आपको सच्ची बात बताऊं कि मैंने राजा साहब के सफ़रनामे बहुत एक किताब देखी, ज़्यादा नहीं देख सका। उस किताब में मुझे राजा एक ऐसे मुसाफिर की तरह नज़र आया। मैं यहाँ इसलिए बिल्कुल नहीं आया कि तू मुरा मुल्ला भगो मंत्र हाजी भगोम, बल्कि मैं इसलिए आया हूँ कि अगर मैं जो पहले सूरत हाल मैंने पहली आयत कुरान हकीम पढ़ी है कि अल्लाह मुझे सच में दाखिल करो, सच में से निकाल, तो मैं ये समझता हूँ कि दो चीज़ें उसमें नज़र आती हैं कि सफ़रनामा इंडिविजुअली और ओरिजिनली नहीं लिखा गया। सफ़रनामा ये अजीब व गरीब रुख इस चीज़ का है कि पहले से, यानी अगर आप एक मकदार देखते हैं उन किताबों की जो बेगम रियाज के अहमद के बाद जो सफ़रनामे जो शुरू हुए, जिसमें बहुत सारे सफ़रनामों ने बड़ी ताबिंदगी पाई, और उनमें से आप देखेंगे कि जो हाजी जा रहा है हज को वो एक सफ़रनामा मुरतब कर रहा, मसलन अब्दुल हमीद आदम ने भी एक सफ़रनामा मुरतब किया और फरमाया कि किस कदर बोझ था गुनाहों का, हाजियों का जहाज डूब गया। तो जो मुसाफिर वहाँ दयार हरम को जा रहा है वो हरम के नाम से एक सफ़रनामा ज़रूर तहरीर कर रहा है, जो यूरोप को जा रहा है वो यूरोपी अचंभों की तफासीर जो है अपनी किताब हकायक में ज़रूर देगा, जो रशा को जा रहा है साफ नज़र आता है कि एक मुखासमत जहन के साथ जा रहा है कि मैंने उस अंदाज फिक्र की तकलीद नहीं तरदीद कर। तो अगर आदमी प्रीसेट आइडियाज़ के साथ तहजीबात के सफ़र को जाएगा तो एक बहुत बड़ी नाइंसाफी होने का अंदेशा। हाजिर हजरात, जब मैं अमेरिका गया तो आपको हैरत की बात बताऊं, मैंने सफ़रनामा नहीं लिखा, मगर हैरत की बात बताऊं कि मुझे करप्शन वहाँ नज़र नहीं आई। तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि मैं क्या चीज़ वापस ले जाके इन पर तनकीद करूँगा। बड़ी मजबूरी सी मुझे नज़र आई, लाइनों में खड़ा होना, अहमकों की तरह हवनों को गिर आसमान ताकना, इंतज़ार करना अपनी बारी का। तो मुझे तलाश रही कि मैं वो नुकात ढूंढूँ सफ़र के कि जो मैं कल के जाऊँगा, अपना मेरा तो डिफेंस ही कोई नहीं है मेरी तहजीब का। ये कमबख्त तो बाजी ले गए हैं, उतार चढ़ाव में, देखने में, सफाई सुथराई में, क्लीनलीनेस में, मेंटेनेंस ऑफ ऑर्डर, सिविलाइज्ड एटीट्यूड में, ये तो बहुत आगे बाजी ले जाएंगे, तो मैं किस चीज़ को कब्रा मनाऊँ और किस चीज़ को जाके बाहर पब्लिकेट। तो आखिर मुझे एक चीज़ मिलेगी। मैं खातिम हजरात एक वॉशरूम में गुजरा तो वहाँ जब हाथ धोने लगा तो ऊपर लिखा हुआ था कि नॉट वॉशिंग हैंड इज इलीगल। बड़ा खुश हुआ मैं कह देखा, ये वो बदबخت कौम है कि जिन्होंने अपने वॉशरूम के ऊपर लगाया हुआ है कि नॉट वॉशिंग रूम हैंड्स इज इलीगल। वजह ये है कि अगर ये लोग हाथ धोते हैं वॉशरूम के बाद तो ये कभी ना लिखा। इसका मतलब ये है कि बात असली बात है कि ये लोग बड़े गलीज हैं, और हम मुसलमान माशाल्लाह ताला लजीज, हम तो पैदाइशी बाथरूम से निकल के हाथ धोते हैं, पहले माँ बाप धुलाते हैं फिर खुद धोना शुरू कर देते हैं। तो हम तो सफाई के मायार में यकीनन इनसे हजरात मैं कोई तर्क तो नहीं कर रहा था, मैंने कहा ये इतनी ऑनेस्ट नहीं हो सकते, मेरा दिल ही नहीं मानता। मेरा ख्याल ये था कि कोई तहजीब इतने ईमानदार नहीं हो सकती, मेरा असूल था, मेरा ये कोई मजहब ही नहीं। टेक्निकली आई वुड से जो कुछ आपको नज़र आता है वैसे नज़र आना नहीं चाहिए, और मैं चूँकि मुसाफिर था तो एकदम से फ्लैश लाइट पड़ रही थी, तो मैंने कहा जरा फ्लैश हाथ रख के देखूँ फ्लैश लाइट के नीचे क्या जा रही है। तो फ्लैश लाइट के नीचे मुझे बड़ा अजीब सा एक लतीफ़ा नज़र आया। मैंने देखा कि सड़कों किनारे नंगे अमरीकी खड़े हैं,
कच्छे वच्छे डाले हुए, काले भी गोरे भी, और उन्होंने, मैं बड़ा शर्मिंदा होता था कि बसों से गुजरते हुए ये रेवड़ियाँ बेचने वाले, ये बेचने, तो मैं कहता था ये हमारी अकदार का बदनुमा धार है, मुल्क की तरक्की पे सालम दलील है, ये जिल्लत सिर्फ हमारे मुल्क में पाई जाती। खातिर साहब, मैंने देखा कि गाड़ियाँ जा रुकी, बेशुमार काले पीले गोरे लोग बाहर निकल आए, टेलीफोन हाथों में उठाए हुए, नंगे फिरते हुए लोग, ये टेलीफोन बड़ा सस्ता है। जब उसने टेलीफोन की $5 कीमत बताई, मैंने कहा $5 तो मैं फेंकने पे आमादा हूँ, वहाँ मैं रईस था, तो मैं तो मेरे साथ वाले ने कहा ये झूठा, ये चोरी क्यों होते हैं, ये मेरे साथ वाला जो मुस्तकिल अमरीकी था, तो उसने कहा ये चोरी क्यों होते हैं, ये ना लेना, ये सिर्फ एक मिनट के लिए चलेंगे, जो ही बिजली लगाओ ये ख़त्म हो जाएंगे। दिल में बड़ा खुश हुआ, बहुत खुश हुआ कि अगर आला तरीन हम आहंगी हमारे में मौजूद नहीं, तो पस्त लेवल पे कोई ना कोई हम आहंगी मेरी और इस गाँव में मौजूद है। और बुग़्ज़े माविया तो मशहूर है, आपको पता है उबे अली ना सही, बुग़्ज़े माविया तो मशहूर है। तो खातिर हजरात, आगे बढ़ता हुआ मेरी तमाम निगाह में उस मुसाफिर की तरह था जो ये कोशिश करा, मगर एक बात मैं आपको बताऊँ, फाइनली आई रीच्ड वन कंक्लूजन इन दिस क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस। मुझे एक बहुत बड़ी मस्जिद का इमाम मिला, उसने कहा प्रोफेसर साहब आई हैव कम टू सीक हेल्प फ्रॉम यू। मैंने कहा व्हाट काइंड, तो कहा आई हैव 6 डॉटर्स एंड वन ऑफ माई डॉटर्स हैव इलोप्ड विद अ पोर्टो रिकन। तो मैंने कहा मदद क्या लेने आयो, कहते जी वापस आ सकती है। मैंने कहा वो तो मैं नहीं वापस ला सकता, बाकी 5 बचा सकता हूँ अगर तू चाहे। तो मैंने उससे पूछा तूने अपनी बेटियों को क्या दिया, तुमने यहाँ जो आए आसानी की खातर आए, तुमने अपने बच्चों को क्या दिया, तुमने अपनी औलाद को इतने, हमारी खुदा को तो बुत परस्ती से इतनी छेड़ नहीं, खुदा तो हर ज़माने में अल्लाह मियाँ ने इंसानी आजमाइश के लिए, तो मैं तो सोचता हूँ बुतों से भी उसको, वो अपने उसके क्रिएटेड है, वो कितनी मुखालफत ले सकता है। दौर हाजर में देखो कि जहाँ अल्लाह इतना बुजुर्ग बरतर है, वहाँ उसने अपना मुखालफ हबल नहीं, लात नहीं, उजा नहीं, स्टैचू ऑफ लिबर्टी खड़ा किया हुआ। अमेरिका में जब उस बुत पर मेरी निगाह पड़ी तो बेख्तियार मुझे हंसी आई, मैंने कहा अल्लाह तू बाज आ ही नहीं सकता, तुझे हर सूरत कोई बुत चाहिए मुखालफत करने वाला। और इस असर हाजर में सबसे तरक्की याफ्ता बुत का नाम है स्टैचू ऑफ लिबर्टी। खुदा बंदशे पेश कर रहा है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी लिबर्टीज पेश कर रहा है। इस मुकाबले में एकेडमिक रिलीजन कहीं एग्जिस्ट नहीं कर सकता। हैरत की बात यह है कि पूरा फलसफा मजहब जो है उस मैच में नाकाम हो जाता है। वहां मैंने उलमा को देखा, वो रिजिड थे, ऑल ऑफ देम वर वेरी वेरी रिजिड, डॉगमेटिस्ट, फंडामेंटलिस्ट थे, इसलिए थे कि उस लिबर्टी के कॉन्सेप्ट को मैच करने के लिए ना उनके पास इंस्ट्रूमेंट, ना अंदाज फिक्र, ना ख्याल, ना शगुफ्तगी, कोई चीज़ भी नहीं। एक ताज़ा तरीन नौजवान नस्ल को अगर कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टीज बहला सकते हैं, बहका सकते हैं, तो इस्लाम के क्या पास क्या है उनको देने के लिए। तभी आपने गौर किया कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन जहां आपके डॉगमा पे जर्ब मारती है, जहां आपको रुसवा कर देती है, वहां वो एक जनरल क्वेश्चन आपसे पूछती है। बरतानिया के लोग जब नए नए आए इंडिया में, तो वो फलसफा साथ लाए, उनको पता था कि मजहब बुनियादी तौर पे फ्लक्सिस में एक डॉगमा की हैसियत रखता है। बहुत कम मजहब में वो लोग पैदा होते हैं, मगर जब कोई ऐसा बंदा पैदा हो जाए तो 200 साल के लिए मजहब पर उसकी छाप रह जाती है। हुज्जतुल इस्लाम मोहम्मद बिन अहमद अल गजाली का खुरूज हुआ, 200 साल इस्लाम गालिब तर आ गया, उधर अल मवाहदीन और मराबतीन की मूवमेंट शुरू हो गई, और अंदलस जो एक गिरा पड़ा इलाका था, स्पेन पे कम से कम 150 साल मुसलमान और गालिब आ गए।
उस एक उस्ताद, वो उस्ताद लड़ने झगड़ने डग मैटिस नहीं था। अगर उसकी किताबों की लिस्ट ही आप देख लो तो तहाफतल तहाफतल फिलासफा कहाँ, और ये इन दी रिजेक्शन ऑफ फिलासफी देखो, वो इस लेवल पे गुफ्तगू करता है और इतना बड़ा स्कॉलर है कि 200 बरस तक कार्डावा और इस्तांबुल से गए हुए उसके कलाम जो हैं वो लंदन में ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में टेक्स्ट बुक के तौर पर रहा। कितनी हैरत की बात, सवाए मुसाफिर इल्म को ये बात कभी नजर नहीं आएगी कि डैकार्ट डैकार्ट जुमला ब जुमला, लफ्ज ब लफ्ज, ऐन ब ऐन, रू ब रू, पूरे का पूरा गजाली कोट करता और ये नहीं कहता कि ये गजाली है। ये मुसाफरत इल्म का ये आलम है कि जब हम वहां जाते हैं और जब हम क्यों हम मरूब हों, क्या वजह है मरूबियत की, ये लेन देन तो सदियों का जारी है, कभी मशरक कभी मगरब, मगर आप अपनी अकदार की पस्ती आप पर वाज़े होने चाहिए। इट्स नॉट दैट दे आर सुपीरियर, इट्स यू हु आर इनफीरियर। वो सुपीरियर नहीं है, उसको क्या लगे। आप जरा गौर तो करो, उनका बहुत बड़ा आलिम है, दानिश्वर है, मुफक्कर है, अदीब है, उसके नाम के साथ कितने अलकाबात लगे होते। इधर मेरे मोहल्ले का मौलवी है, खतीबुल असर, लिसान अल उम्मत है, मुजाहिद असर हाजर, हजरत अल्लामा किबला मौलाना मौलवी दिस एंड दिस। क्या कयामत आ गई साहब। वो आदमी तो आप देखोगे तो शायद शर्मिंदगी या इल्म बढ़ जाए, मगर वो जो ये टाइटल्स, कभी आपने उधर मशरक व मगरब के तवाजन में ये बात बड़ी अहम है कि आपने कभी मगरबी उलमा के साथ भी इतने ढेर सारे टाइटल अटैच देखे। मगर वहां का नक्श ये है कि इल्म वजाहत तलब है। अगर उनका एक्टर है तो वजाहत तलब है, उनका आलिम है तो अपनी रिकग्निशन मांगता लेके रहता है। और हमारा आलिम कभी वो आलिम थे। इब्ने सीना आखिरी दमों पे लगा हुआ था बेचारा, तो अपने शागिर्द को कहने का जरा वो ताक से मुझे फाराबी की और वो ताक से मुझे अपना उसकी अरस्तु की शरह उठा दे। उसने कहा अपना हजरत अल्लामा खुदा खुदा करो, जहां लबों पे है नदा का वक्त है, रुखसत हो रही है और आप अभी अरस्तु पढ़ना चाहते हो, यानी अफलातून पढ़ना चाहते हो। उसने कहा बदबख्त, क्या तूने हदीस नहीं सुनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तलाश इल्म में चलता हुआ हर तालिब इल्म शहीद है, और वो खुदा के नजदीक इतने बड़े रुतबे का मालिक है कि उसको बड़े से बड़े आबिदों और बड़े से बड़े मुहद्दसीन से बाला उठाया जाएगा। तो मैं तेरी तरह अब कलमा पढ़ूं कि मैं अल्लाह के हुजूर इस तरह जाऊं कि मैं आखिरी लम्हों में भी तलाश इल्म कर रहा था। ये वो मुसाफिरत है जो हमारे पहले लोगों के पास थे। अब हम स्टेटस, सिक्योरिटी, मनी और अच्छी शादियों अच्छी औलादों के सिलसिले, ये अंजाम कहां तक जाए। What is the imagined life of an average educated person? ये कौन सा सफर इल्म है जो हम कर रहे हैं। आप खुदा गवाह है कि मैंने इस मुआशरे में कोई इंटेलेक्चुअल नहीं पाया। इंटेलेक्चुअल कोई नया ख्याल देगा तो मैं समझूंगा ना। अगर यूरोप से एग्जिस्टेंशियलिज्म कहीं भूले बिसरे भटकती हुई इधर आ गई है, एक पूरा असर ही एग्जिस्टेंशियल हो गया। भला यार तुम थोड़ी तरक्की कर रहे थे, अगर वो एग्जिस्टेंशियल थे तुम डिटर्मिनिस्ट हो जाते। मगर नहीं, जो ख्याल आ गया वो एक सहीफा ए मुकद्दस की तरह आदोबा पे उतरा, और देखते देखते पूरा मुआशरा, अगर वहां थोड़ी सी हुर्रियत फिक्र आई और किसी अदीब ने जरा नेकेड अल्फाज में हकायक बयान कर दिए तो हमारे अदीबों ने कसम ये खाई कि हम पीछे नहीं रहेंगे।
Where lies the commitment? Where lies the commitment? मैं खुद क्या हूँ, मेरा मुआशरा क्या है, मेरा अदब क्या है? मेरे अदब से तो मेरे वजूद की शनाख्त नहीं होती, मेरे अदब से मेरे मुआशरे की शनाख्त नहीं। इस्लाम सबसे बड़ा महाजर, दीन सबसे बड़ा मुसाफिर है, महाजर है। कहाँ से चलता हुआ दयारे गैर में आके रुका हुआ है, तासुरात ले रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये दीन आखिरत में भी महाजर हो जाए। जहाँ से चला है, बड़ी दूर का सफर किया इसने, जमाने देखे हैं, पलटता हुआ ये वापस आएगा और फिर मदीने के किसी सुराख में ये छुप के बैठ जाएगा। एंड दिस इज द वे, यानी जो चीज कुल्लो यर्जियो इनिला असल, वो काफिला इंसान जो केव से शुरू हुआ और एस्केलेटर्स तक पहुंचा है, इसने वापस गारों को जाना है। शायद इंसानी फहमो फरासत और बहुत सारे रिजाइयत पसंद इंसान और मुफक्कर और दानिश्वर ये कहें कि इंसान अपनी अक्ल और दानिश से ये अंजाम जो है अवॉइड कर लेगा, मगर खातिनो हजरात 20वीं 21वीं सदी ये दानिश्वर जो आज हैं और जो कुछ इस दुनिया में हो रहा है और जो कुछ हमारे मुसाफिरान और हमारे अजीब नकल कर रहे हैं, उसके बाद तो ये लगता है कि अगर खुदा ने अंजामे दुनिया आधा दिन रखा था तो हम लोग उसे एक चौथाई करने की फिक्र में हैं। मेरा ख्याल यह कि वक्त मुख्तसर है, मैं अब आखिरी जुमले सिर्फ यही कहूँगा कि मैं समझता हूँ कि अजीब वो है कि जो दूसरे कल्चर के साथ भी वैसे ही इंसाफ करे जैसा वो चाहता है कि उसके अपने कल्चर के साथ इंसाफ हो। और मैंने इसलिए गुनाह नहीं देखा अमेरिका में कि उनमें ऐसा से गुनाह नहीं था, दे वर नॉट अकाउंटेबल टू एनी रिलीजियस पर्सपेक्टिव। अगर मुझ पर भी खुदा ना हो, एक कम्युनिस्ट ने मुझे कहा कि हम भी सूफी होते हैं, मैं कहा अगर तुम में कोई सूफी है तो अहमक, इसलिए है कि मेरी तो मजबूरी है, मैं तो आजाद रहना चाहता हूं, मैं हर लज्जत दुनिया का शौक रखता हूं, हर चीज का, खाने का, शराब का, ये का, वो का, हर चीज का शौक रखता हूं, मगर मेरी मजबूरी है कि मैं कुल्ली जहन रसा के साथ या जहां तक मेरी जहन की रसा थी मैं खुदा का कायल हो चुका हूं। मेरे पास आर्गुमेंट नहीं है उसके इनकार के लिए, मैं मजबूर हो चुका हूं, मेरी अकाउंटेबिलिटी मुझे मजबूर कर रही है कि मैं वो अफ़आल नहीं कर सकता कि जो जिसके लिए खुदा ने ममा ने। गुनाह और सवाब कोई प्रैक्टिकल अमाल नहीं है, गुनाह और सवाब इरशादात खुदावंद है, इसका मैं जज नहीं हूं। मुझे बड़े गुनाह बड़े खूबसूरत लगते हैं और बड़ी नेकियां बड़ी बोर लगती हैं, मगर चूंकि मजबूरी है कि मेरा एतबार गुनाह और सवाब पे नहीं है, अजाब कब्र पे नहीं है, मलाइका पे नहीं है, ये सारे एतबारात सिर्फ एक एतबार का हिस्सा है जो मुझे खुदा का, ये एक मजबूरी। तो मैंने अमेरिका में मुसाफिरत के दौरान ये देखा कि वो ठीक ठाक लोग, अगर मेरे सर पे भी खुदा ना होता तो मैं वैसे ही जिंदगी गुजारनी, आपके और उसके उनके तर्ज अमल में कितना फर्क। यू दे से वी लिव ओनली वंस, आपको कहते हो मरना भी है फिर उठना भी है, जवाब देना है, आखिरत में जाना है, मुनकर नकीरीन से मुजाकिरा करना है, आपको कहते हो मरना भी है फिर उठना भी है, जवाब देना है, आखिरत में जाना है, मुनकर नकीरीन से मुजाकिरा करना है, जन्नत और दोज़ख के मकामात देखने हैं, फिर लड़ भिड़ के फिर कहीं मजबूरन जैसी पुल सिरात से गुजरना है, हौज़े कौसर पे पहुंचना है। इतनी गैलेक्शल दास्तानें हमारे जहन में मर, ये कहाँ 60 बरस, और जिन मकामात पे ये सारी चीज़ें वाक़ हैं उन पे तो 60-70 साल की मुसाफिरत तो काम ही नहीं आए। तो खुदावंद करीम ने और हमारे रसूल ने पूरे मजहब ने, राजा साहब क्या बताएंगे कि सफरनामा क्या है,
हमारा तो पूरे का पूरा दिन ही इस कायनात को सफरनामा करा। राजा उस मुसाफिर की तरह है कि जिसने शायद दीनदारी को थाम कर ये सफर किया, और माशाअल्लाह ताला अलअज़ीज़ ज्यादा दुख तो इसीलिए उठाए ना, अगर अच्छे और बेदरेग मुसाफिर की तरह जाते तो वहीं क्यों रहते, क्योंकि कल्चरल एस्पेक्ट्स में आपका कल्चर जो है वो उस कल्चर का मुकाबला नहीं कर सकता। खातिर हजरात, एक तकाबल की खातिर ज़रा पूरी तारीख में आप ये देख लीजिए कि इस्लाम कहाँ कहाँ आया और कहाँ कहाँ फौजें उतरी। आप हैरान होंगे कि बेशतर जगह कोई मुसलमान फौज नहीं उतरी, इंडोनेशिया में कोई भी नहीं उतरी, सरांदीप में कोई भी नहीं उतरी, मॉरिशस में कोई भी नहीं उतरी, वो बेशुमार जगह इस्लामी इस्लाम। मुझे ये उन लोगों की हमाकत समझ ही नहीं आई कि एक मुसाफिर उतरता उनके साहिल पे, अगले दिन वो मुसलमान हो जाता। इतने जाहिल मुआशरे थे नहीं, शायद ऐसा ना हो। आज देखिए, आज जरा एक मुसलमान उतरता है, एक बड़े पक्के मेरे दोस्त थे जमात इस्लामी के, उस वक्त जमात इस्लामी के भी मेरे दोस्त होते थे, तो बड़े पक्के दोस्त, तो वो हर वक्त मुझसे उलझा करें, ये काफर वो काफर, ये जुल्म ये ज्यादती, बामल मुसलमान अमलियत आला तरीन विजदा, और मैं उनके इशारात से फिकरात मुरतब कर लेता था। तो वो इत्तफाकन अमेरिका चले गए, कोई साल डेढ़ साल दो साल के बाद हुजूर की वापसी हुई तो मुझे कहने लगे, यार हम लोग जरा ज्यादा प्रेजुडिस नहीं है। मैंने कहा मसलन ये क्या वाहियात काम है कि जी फलां शख्स को इन्होंने काफर डिक्लेयर किया हुआ है और हर चीज पे फतवे लगाते हैं। तो मैंने जरा उसको देखा, मैंने कहा आजकल नमाज पढ़ रहे हो? कह रहे यार वहां का माहौल ऐसा नहीं है जिसमें शायद नमाज पढ़ी नहीं जा सकती। तो मैंने कहा और क्या वहां की खूबसूरती देखी? तो पता लगा कि बेचारे उड़ने भी पाए, उड़ने ना पाए थे कि गिरफ्तार हम हुए कि अमेरिका न्यूयॉर्क उतरते हुए एक फिलिपाइन और इंडोनेशियन खातून का को दोनों में से किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए, और देखते ही देखते पूरे का पूरा माहौल और मंजर ही बदल गया। अब यानी अंदाजा ये किया जा सकता है कि आखिर उस कल्चर में क्या ऐसी ताकत है कि आपका कल्चर उसे फेस नहीं कर सकता, और उस वक्त इस्लाम के कल्चर में क्या ताकत थी कि दुनिया का कोई कल्चर इसे फेस नहीं कर सकता। जहां जाते थे एक मुसलमान खोलने की फैक्ट्री थी, जिधर गए इस्लाम छोड़ा है, जिधर गए मुसलमान छोड़ा है। अब तो मुसीबत पड़ी हुई है आज के जदीद तरीन मुल्कों को कि जहां जहां तेल है वहां वहां मुसलमान है, जहां जहां मुसलमान है वहां तेल निकल आए। बगर असूलन ये उन असहाब का करिश्मा है, वो सिंगुलर इंडिविजुअल तने तनहा मुसाफिरत पे निकला हुआ इंसान जिसके साथ पता नहीं क्या था। शायद अल्लाह की वो कुरान में बात 100% दुरुस्त निकलती कि जब अल्लाह के ये बंदे मेरे बंदे चलते हैं तो आगे आगे एक नूर सही करता है इनके लिए, जो लोगों में इनको मकबूल और हर दिल अजीज कर, द पावर ऑफ द इंटेग्रिटी ऑफ द फिलोसफी दे हैड। इतना मजबूत कल्चर था कि उन्होंने अपने जमाने, और ये मत कहिए कि वो कल्चर नहीं थे, क्या ईरान कल्चर नहीं था? आला तरीन एक्मीनियंस की एम्पायर, बेपना दौलत इज्जत और अजमत वाली एम्पायर, और इसी तरह रोमा की ईस्टर्न एम्पायर और वेस्टर्न एम्पायर, वो जो सीजर्स गॉड अपने आप को समझते थे, क्या सितम हुआ कि ये भूखे नंगे दरवेश वहां चले गए, ना शक्लें ना अंदाज ना कुछ, और आन की आन में कल्चर के इन टकराव में ये फकीर जीत गए और वो तहजीबात शकस्त खा गई। हाजिर हजरात, इट इज ऑलवेज जहनी टकराव है। अगर आप कमजोर जहन के तो आपकी दूसरी सिविलाइजेशंस आपको सजेशंस दे रही हैं, मगर जहनी टकराव में डॉगमेटिक फंडामेंटलिज्म काम नहीं आता, ब्लाइंड फेथ नहीं काम आता, अंधा फेथ अंधा होता।
इसमें कोई अकल नहीं आती, ये अंधा। और अंधे फेथ के बारे में परवरदिगार आलम फरमाते हैं कि इन शरद दवाबे इंदल्लाह सुमन बुकमुल्लजीन ला याकिलून, के बदतरीन जानवर इंसानों में जानवर वो है कि जो गौर व फिक्र नहीं करते, जो अकल इस्तेमाल नहीं करते और अंधे और बहरों की तरह मेरी आयात पे गिरते। टुडे हर सफरनामे में इस एहसास की बुनियाद हमें इसलिए मिलती है कि मुसाफिर जो है उस फहम व फिरासत का, उस इरफान ज़ात खुदावंद का, उन अपनी प्रायोरिटीज़ का कायल नहीं है जो अल्लाह ने, कुरान ने, खुदा के रसूल ने उसे दी। खातिर हजरात एक आखिरी जुमला, जब मैं वेस्ट में था तो एक अच्छे प्रोफेसर ने मुझे कहा कि मैं भी तो 14 साल से खुदा ढूंढ रहा हूँ, मुझे क्यों नहीं मिला। तो मैंने उसे जवाब में सिर्फ एक जुमला कहा कि अल्लाह इज नॉट ए बाई प्रोडक्ट ऑफ योर इसी मैथमेटिकल अप्रोचेस और रिसर्चेस, इट इज द टॉप प्रायोरिटी ऑफ द इंटेलेक्चुअल क्यूरियोसिटी। अल्लाह जहन की जुस्तजू की, तखलीकार जहन की आला तरीन तरजीह है। जो इसे लसर तरजीहात पे हासिल करना चाहता है वही फंडामेंटल, वही फंडामेंटल। यार हमर राहमीन, यार हमर राहमीन, यार हमर राहमीन, या जल जलाल वल इकराम, या जल जलाल वल इकराम, या जल जलाल वल इकराम, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज जालिमीन। اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرۃ. اللهم انا اسلک العفو والعافیۃ. اللهم انا اعوذ بک من البرس والجنون والجزام وسیء الاسقام. اللهم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللهم انا اسلک من فضلک و رحمتک فانه لا یملکها الا انت. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم.